किचन में अब घंटों का काम मिनटों में इन 3 गैजेट से। नंबर 1, फूड वार्मिंग मैट। अगर आपको ठंडा खाना पसंद नहीं और आप बार बार गैस भी जलाना नहीं चाहते तो ये मैट लो, जिसे टेबल पर लगा के खाना इस पर रख के टेम्परेचर बढ़ा दो। उसके बाद आपको टेबल पर हर समय गर्मा गर्म खाना खाने को मिलेगा। नंबर 2, 2-in-1 पीलर। ये पीलर धोने और छिलने दोनों का काम करता है। जी हाँ दोस्तों, इसमें पीलर और ब्रश दोनों दिए गए हैं, जिससे सब्जी को धो के तुरंत छिल भी सकते हो। नंबर 3, एडजस्टेबल डिश ड्रेनर। अगर बोल को सुखाने के लिए खड़े करके रखने पर नीचे गिर जाता है तो ये गैजेट मंगाओ, जिसमें बोल को सजा के रखने पर बाउल का पानी अपने आप नीचे भी गिर जाएगा और झटपट सूख भी जाएगा।